Listen, there's something I must confide. सेलेक्ट कीजिए 9.16 का रेशियो और उसके बाद ट्रांजैक्शन वीडियो के लिए अपनी वीडियो सेलेक्ट कीजिए। मैंने तो ऑलरेडी उन वीडियो को ट्रिम कर रखा है, तो आप भी उन वीडियो को ट्रिम करके और उनकी लेंथ मैक्सिमम 5 सेकंड तक ही रखना। और उसके बाद आप जो सा म्यूज़िक चाहते हैं उस म्यूज़िक को सेलेक्ट कीजिए और फिर मेरे इन स्टेप्स को फॉलो कीजिए।